एक छोटे से गांव में रहती थी एक चतुर बिल्ली सोनी। सोनी को दूध से बेहद प्यार था, लेकिन गांव की औरतें उसे देखते ही भगा देती थीं। एक दिन सोनी ने देखा एक घर के बाहर दूध का भरा हुआ कटोरा रखा है। पास ही एक कुत्ता बैठा था जो नजरें गड़ाए सब देख रहा था। पर सोनी भी कोई मामूली बिल्ली नहीं थी और पत्ते गिरा दिए। कुत्ते का ध्यान बंटा, वो आवाज की ओर दौड़ा और उसी पल सोनी फुर्ती से नीचे उतरी, दूध पी लिया और झटपट भाग गई। समझदारी और चालाकी से सोचा जाए तो हर मुश्किल आसान हो जाती है।